हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको गले के संक्रमण, जुकाम और खांसी को ठीक करने के आयुर्वेदिक तरीके के बारे में बताएंगे। सबसे पहले 10 ग्राम बनाफशा और 250 ग्राम पानी लें। अब इसे धीमी आंच पर तब तक उबालें जब तक पानी आधा न रह जाए। फिर इसे 2 से 3 मिनट तक ऐसे ही रहने दें और फिर थोड़ा दूध और मिश्री डालें। यदि आप मधुमेह रोगी हैं तो मिश्री को न डालें। इसे चाय की तरह पिएं। यह गले के संक्रमण, सर्दी और खांसी के लिए अच्छी दवा है। सर्दी खांसी से छुटकारा पाने के लिए इसे दिन में 3 से 4 बार पिएं। यदि आप इस प्रकार के वीडियो अपडेट प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।